सो गाइस, इस वीडियो में तंत्रा की तरफ से आने वाला वायरलेस ऑडियो ट्रांसमीटर और रिसीवर के बारे में बात करेंगे। तो गाइस बेसिकली ये एक ब्लूटूथ ऑडियो ट्रांसमीटर और रिसीवर है, जिससे कि आप नॉन ब्लूटूथ डिवाइसेस को ब्लूटूथ डिवाइस में कन्वर्ट कर सकते हैं। मतलब इसमें ट्रांसमीटर और वायरलेस दोनों का फीचर दिया हुआ है। तो गाइस इसे अनबॉक्स करके देख लेते हैं। तो ये है इसका बॉक्स पैकेजिंग और यहाँ से ओपन होगा। सो गाइस ओपन करते ही आपको वायरलेस डोंगल मिलेगा। कुछ इस टाइप का डोंगल है। यहाँ पर एक बटन है ट्रांसमीटर रिसीवर मोड में स्विच करने के लिए। यहाँ पर एक बटन है, यहाँ पर माइक है कॉल रिसीव करने के लिए, और यहाँ पर USB पोर्ट है इसे पावर अप करने के लिए। कोई इनबिल्ट बैटरी नहीं है इसमें। यहाँ पर ऑक्स का पोर्ट है इसे डिवाइस से कनेक्ट करने के लिए, और एक ऑक्स केबल मिलता है आपको। सो गाइस यहाँ पर ऊपर में एक बटन है जिससे कि आप ट्रांसमीटर और रिसीवर मोड में स्विच कर सकते हैं। सिंपली ये बटन को आपको सेट कर देना है ट्रांसमीटर के लिए, और रिसीवर के लिए इस साइड ऐसे कर देना है। और जब आप इसे रिसीवर मोड में यूज़ करते हैं तब ये बटन के थ्रू आप कॉल वगैरह रिसीव कर सकते हैं, और ये माइक्रोफोन है। तो चलिए अब इसे कनेक्ट करके देखते हैं। सो गाइस सबसे पहले ट्रांसमीटर मोड चेक कर लेते हैं। तो ट्रांसमीटर मोड में यूज़ करने के लिए आपको ये वाला नॉब को ट्रांसमीटर में स्विच करना पड़ेगा इस तरीके से। TX ट्रांसमीटर है और RX रिसीवर है। उसके बाद आपको इसे अपने कार स्टीरियो या किसी भी USB पोर्ट में प्लग इन करना है कुछ इस तरीके से, और इसे ऑडियो पोर्ट में भी कनेक्ट कर लेना है ऑक्स केबल के थ्रू। ठीक है, ये रेड लाइट ब्लिंक कर रहा है। उसके बाद आपको कोई भी ब्लूटूथ ईयरफोन या हेडफोन लेना है और ओपन करके उसे या फिर ऑन करके साइड में रख देना है। ये कुछ सेकंड में अपने आप पेयर हो जाता है उससे। सो गाइस देख सकते हैं रेड लाइट स्टेबल हो गया, मतलब ये पेयर हो गया, और अब आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसे यहाँ पर रख देता हूँ, और मैं अपना माइक निकाल के वहाँ रख देता हूँ तो आपको पता चले। सो गाइस अब मैं आपको रिसीवर मोड दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे कार की USB पोर्ट में कनेक्ट किया है। ठीक है, ये USB पोर्ट है और ये ऑक्स पोर्ट है। और अब मैं कार के स्टीरियो को ऑन कर देता हूँ। ऑक्स मोड में ये, और अब आपको सो गाइस रिसीवर मोड में ब्लू लाइट ब्लिंक करते रहता है, और आपको अपने फ़ोन में ब्लूटूथ के सेटिंग्स में जाना है, ब्लूटूथ टर्न ऑन करना है, और ब्लू मी करके आएगा, इससे पेयर कर लेना है। तो आप देख सकते हैं ब्लू लाइट स्टेबल हो गया है और ये पेयर हो गया। सो गाइस अब कुछ भी प्ले करके देखते हैं। सो गाइस आप देख सकते हैं ये मेरे फ़ोन से ही प्ले हो रहा है, और अगर मैं इसे पॉज कर दूंगा तो रुक जाएगा। सो गाइस इस तरीके से आप अपने कार में भी यूज़ कर सकते हैं इसे।